हेलो दोस्तों, आपकी खिदमत में फिर एक नई वीडियो लेकर आए हूँ दोस्तों। ये हीरो ग्लैमर BS6 हमारे पास आया है दोस्तों। यहाँ पर देखिए दोस्तों, माल फंक्शन लाइट जल रहा है। BS6 का मॉडल है, जब स्टार्ट मारेंगे माल फंक्शन लाइट चला जाना चाहिए। देखिए दोस्तों, चला गया है। इसका प्रॉब्लम ये हुआ है, एक कस्टमर साहब ने शोरूम लेकर गए थे, शॉक अब्जर्वर ऑयल डाले। शॉक अब्जर्वर ऑयल डालने के बाद भी अभी भी टक की न साउंड हो रहा है, हॉन्क्स में पड़ता है, टक की न साउंड हो रहा है। चलिए दोस्तों, हम शॉक अब्जर्वर ऑयल खोल के आपको प्रॉब्लम सेट आउट करके दिखाते हैं। देखिए दोस्तों, इन्होंने शोरूम में शॉक अब्जर्वर ऑयल चेंज करे थे। BS6 मॉडल है, गाड़ी अभी भी नया है, ठीक है। शॉक अब्जर्वर ऑयल शोरूम में डिफेक्ट 2 बार लेकर गए, 2 बार डिफेक्ट इसका सॉल्व कर नहीं सके। देखिए दोस्तों, ये बहुत जोर कुट्टी हो रहा है, हॉन्क्स में पड़ता है, टक की न साउंड होता है। सुनाते हैं आपको साउंड, देखिए साउंड हो रहा है। और एक जरा करीब से ले आता हूँ, यहाँ पर रखिए। बहुत जोर साउंड हो रहा है। चलिए दोस्तों, यहाँ पर डिफेक्ट हमने पकड़ लिया, इसमें शॉक अब्जर्वर ऑयल थोड़ा डालना है, लेबल बनाकर आपको फिर दिखाते हैं। देखिए दोस्तों, ये शॉक अब्जर्वर को भी हम चाप कर दिखाते हैं, ये भी साउंड हो रहा है बहुत जोर। देखिए, हमारे पास तो स्पीकर नहीं, हम तो उतना बड़ा जितना कि मोबाइल रखा नहीं, आपको साउंड सुना सकते हैं, तब भी करीब से थोड़ा सुनाते हैं। सुनिए, देख रहे हैं ना, साउंड हो रहा है। देखिए दोस्तों, हमारा यहाँ प्रॉब्लम सेट आउट हो चुका है और साउंड नहीं हो रहा है। देखिए दोस्तों, वीडियो में इतना ही, प्रॉब्लम हमारा सेट आउट हो चुका है। ये हमारे हजरत 2 बार लेकर गए हैं शोरूम को, ठीक है।